एक दिन चिड़िया की गैर मौजूदगी में एक चूहे का पीछा करते आई बिल्ली उसका अंडा चुरा कर ले गई। वापस आने पर अंडा न पाकर चिड़िया दुखी हो गई। तभी वहां एक चिंता मत चूहा करो, हम आया इसे ढूंढ लेंगे। जिसने उसे बताया कि चिड़ियों, तुम्हारा अंडा उस बदमाश बिल्ली ने चुरा लिया और अपने घर ले गई है। हमारा अंडा। चिड़िया ने उस बिल्ली के घर जाकर देखा कि अंडा सुरक्षित है। उसने एक योजना बनाई और बिल्ली के घर की घंटी बजा दी। जैसे ही बिल्ली देखने के लिए बाहर निकली, चिड़िया अपना अंडा लेकर उड़ गई। अरे दरवाजा बजाए किसने? कोई नहीं है यहाँ। अबे कमीना कहाँ गया? बिल्ली हाथ मलती रह गई। कुछ दिनों बाद अंडे से नन्हा बच्चा निकला और चिड़िया बहुत खुश हुई।